Start with the name of Allah, who is the most merciful and beneficent. Assalamu alaikum, dear viewers. Hope you are all fine and doing well. Myself, Nargis Pervez, your English teacher. Dear students, in this video, I will tell you the correct pronunciations of two words. Before learning process, dear students, I would say that please do like, share, and subscribe my channel. The first one, the word is parrot. Parrot. मोस्टली मैंने स्टूडेंट से सुना है कि वो इस वर्ड को पैरोट पढ़ते हैं. दैट इज नॉट अ करेक्ट प्रोनाउंसिएशन. द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज पैरेट. इन दिस वर्ड टू सिलेबल पैरट. ठीक है, कितने सिलेबल हैं इसमें? इसमें टू सिलेबल हैं, पे एंड रट. जो स्ट्रेस देना है हमने इस वर्ड पे, दैट इज द फर्स्ट लेवल पर देना है. ठीक है, फर्स्ट लेवल पे पे स्ट्रेस आएगा पैरट. और इसको किस तरह से प्रोनाउंस करेंगे? इसको प्रोनाउंस जब हम करेंगे पैरट करेंगे. ठीक है, पैरट, नॉट पैरोट. दैट इज द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ऑफ पैरट, राइट. एंड अदर word I have, that is a tortoise. The second one is tortoise, not tortoise. That is tortoise. Mostly students इसको कैसे पढ़ते हैं? Tortoise. तो that is not tortoise, that is tortoise. इस वर्ड में भी there are two syllable, tortoise. First one is tur, second is turs. Stress syllable in first पर स्ट्रेस आएगा टर पर. क्लियर? उसको जब हम प्रोनाउंस करेंगे वो करेंगे टर्टस और टर्टस. ठीक है, द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस वर्ड टर्टस, नॉट टोर्टाइज. तो आई होप कि आपको इन टू वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन सही से आ गई होगी. आप अब इसको बिल्कुल सही प्रोनाउंस करेंगे. टर्टस, टर्टस, नॉट टोर्टाइज. दैट इज tortoise, and that is parrot, not parrot. That is parrot, parrot and tortoise. I hope you will like this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें. गुड बाय, टेक केयर टिल द नेक्स्ट लेसन.